अदरक का नाम आते ही हमें चाय, काढ़ा और सब्जियों की याद आती है, पर क्या आपने कभी इसका इस्तेमाल किसी मिठाई में सुना है? अगर नहीं सुना है तो चलिए हम आपको आज अदरक से बनने वाली मिठाई के बारे में बताते हैं। नमस्कार, सुचित्रा पांडे चैनल में आपका स्वागत है। मैं आज आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ, अदरक की बर्फी। अदरक की बर्फी खाने में थोड़ी मीठी और थोड़ी तीखी होती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और सर्दियों में हमारे सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक है। अदरक की तासीर गर्म होती है और हम लोग सर्दियों में अदरक की चाय कई बार बना के पी लेते हैं, तो क्यों ना इस बार अदरक की बर्फी बनाकर इसका लुत्फ उठाया जाए। अदरक की बर्फी सर्दी और खांसी के लिए लाभदायक भी है, हमारे बचाव में भी उपयोग आएगा। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना सामग्री के साथ। अदरक की बर्फी बनाने के लिए मैंने यहाँ हल्दी 50 ग्राम लिया है, जिसे अच्छी तरह से धो के इसके छिलके निकाल लिए हैं। इसी तरह 150 ग्राम मैंने अदरक लिया है, जिसके छिलके निकाल के साफ कर लिए हैं। गुड़ 200 ग्राम, घी 4 टेबल स्पून, नमक 1/2 टेबल स्पून, काली मिर्च 1/2 टेबल स्पून। अदरक की बर्फी बनाने के लिए सबसे पहले अदरक को छीलकर छोटे छोटे टुकड़े में काट लेंगे, क्योंकि इसे काटने के बाद हमें मिक्सी में इसे पीसकर पेस्ट बनाना है, तो छोटे टुकड़े रहेंगे तो पीसने में आसानी होगी। इस तरह सारे अदरक को छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। अदरक की बर्फी सर्दी जुकाम में बहुत ही फायदेमंद होती है। खाने में इसका स्वाद थोड़ा मीठा और थोड़ा तीखा होता है, लेकिन सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए सर्दियों में इसका सेवन लोग ज़्यादा करते हैं। तो क्यों ना इसका बर्फी बना के रख लिया जाए, बच्चे भी पसंद करेंगे खांसी में खाना। इसी तरह मैंने हल्दी को भी धो के साफ कर लिया है और इसके छिलके निकाल लिए हैं, और इसके भी छोटे छोटे पीसेस बनाएंगे, क्योंकि इसे भी अदरक की तरह मिक्सी में डालकर पेस्ट बनाना है। हल्दी, अदरक, काली मिर्च ये सब हमारे सेहत के लिए, खांसी के लिए बहुत लाभदायक है, इसलिए मैं इसमें थोड़ी हल्दी भी मिक्स करके बर्फी बनाऊंगी। ये मैंने हल्दी और अदरक के छोटे छोटे पीसेस काट लिए हैं। अब इन दोनों को मैं मिक्सी जार में डालकर फाइन पेस्ट बना लूंगी। अब अदरक में दूध डालकर बारीक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए मैंने बारीक पेस्ट बना लिया है। अदरक का पेस्ट बनाने में मुझे 3 से 4 चम्मच दूध की आवश्यकता पड़ी थी पीसने के लिए। ये देखिए अदरक का पेस्ट हमारा बन चुका है। इसी तरह मैंने हल्दी को भी थोड़ा सा दूध डाल के पेस्ट बना लिया है। ये देखिए ये हमारी हल्दी का पेस्ट है, जिसे मैंने दूध डाल के पीस लिया है मिक्सी में। अदरक की बर्फी बनाने के लिए अब कढ़ाई गैस पे रखेंगे। कढ़ाई के गर्म होते ही इसमें मैं 4 चम्मच घी डालूंगी। जब घी पिघल जाएगा तो उसमें अदरक और हल्दी का बनाया हुआ पेस्ट डालकर फ्राई करेंगे, और तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि घी से अलग ना हो जाए। घी हमारा पिघल चुका है, इसमें मैं अब अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ, और इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये घी से अलग ना हो जाए। फ्राई करते समय गैस मीडियम रखना है और इसे बराबर चलाते रहना है, नहीं चलाने से अदरक बर्तन में चिपक सकता है। अदरक के साथ अब हल्दी का पेस्ट भी इसमें डाल देंगे और दोनों को एक साथ फ्राई करेंगे, और तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये घी से अलग ना हो जाए। फ्राई करते समय हमें ध्यान देना है कि गैस हमेशा मीडियम रखना है और इसे बराबर चलाते रहना है,
वरना कढ़ाई में चिपकने के बाद ये जल सकता है और बर्फी का स्वाद बिगड़ सकता है। अदरक और हल्दी को मीडियम फ्लेम में फ्राई करते रहने से इसका कच्चापन भी खत्म हो जाता है और बर्फी का स्वाद बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। अदरक और हल्दी हमारे इम्यूनिटी के लिए बहुत बढ़िया है, सर्दियों के लिए भी लाभदायक है। इम्यूनिटी हमारे शरीर की टॉक्सिन से लड़ने की क्षमता होती है। यह टॉक्सिन बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, पैरासाइट या कोई दूसरे नुकसानदायक पदार्थ हो सकते हैं। अगर हमारी इम्यूनिटी मजबूत है तो ये हमें न सिर्फ सर्दी और खांसी से बचाती है बल्कि हेपेटाइटिस, लंग इन्फेक्शन, किडनी इन्फेक्शन सहित कई बीमारियों से हमारा बचाव होता है। ये बर्फी जिसके लिए बहुत ही लाभदायक है। ये देखिए, हल्दी और अदरक अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं और इससे बहुत अच्छी खुशबू भी आने लगी है और घी बिल्कुल अलग हो गया है। इसे थोड़ी देर और चलाते हुए मैं अब गैस बंद कर दी हूँ और इसको थोड़ी देर और कढ़ाई में इसे मिक्स करते हुए, फ्राई करते हुए इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अदरक और हल्दी का पेस्ट जो मैंने फ्राई किया था उसे कढ़ाई से निकाल लिया है और उसमें 1 चम्मच घी मैंने डाला है, जो कि देखिए घी पिघल चुका है। और इसमें मैं अब गुड़ डालूंगी, जो कि बर्फी को जमाने के लिए चाशनी बनाएंगे गुड़ का। गुड़ को मैंने बारीक काट लिया था और उसे मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। गुड़ की चाशनी बनाते समय गैस मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। धीरे धीरे हमारा गुड़ मेल्ट होने लगेगा। ये देखिए, जैसे ही हमारा गुड़ गर्म होगा वैसे ही धीरे धीरे मेल्ट होने लगेगा। ये देखिए, हमारा गुड़ जो है मेल्ट होने लगा है। इसको इसी तरह धीरे धीरे फ्राई करते रहेंगे और ये पूरा गुड़ मेल्ट हो जाएगा। ये देखिए, हमारा गुड़ जो है पूरी तरह पिघल चुका है और इसे इसी तरह मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर और पकने देंगे। गुड़ जैसे ही पूरी तरह मेल्ट हो जाएगा, मैं इसमें 1/2 टेबल स्पून काली मिर्च डाल रही हूँ। साथ ही इसमें मैं 1/2 टेबल स्पून नमक डाल रही हूँ और सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए इसकी चाशनी बनाएंगे। गुड़ को तब तक पकाएंगे जब तक ये जमने की स्थिति में ना आ जाए। आप चाहे तो इसे चीनी में भी बना सकती हैं, लेकिन गुड़ हमारी सेहत के लिए ज़्यादा फायदेमंद होता है, इसलिए मैं यहाँ गुड़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप गुड़ नहीं पसंद करते हैं तो अदरक की बर्फी चीनी में भी बना सकते हैं। गुड़ हमारा गाढ़ा हो चुका है और इसमें मैं अदरक और हल्दी का पेस्ट जो मैंने फ्राई करके रखा था उसे इसमें मिक्स करती हूँ और लगातार चलाते रहेंगे जब तक यह मिश्रण जमने की स्थिति में न आ जाए। मिश्रण को लगातार चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। अगर इसे लगातार नहीं चलाएंगे तो हमारा मिश्रण चिपक सकता है बर्तन में और बर्फी का स्वाद खराब हो सकता है। गुड़ में मिश्रण डालकर फ्राई करते हुए हमें 5 मिनट हो चुका है। ये देखिए, मिश्रण हमारा गाढ़ा होने लगा है। ये बिल्कुल जमने की स्थिति में आ पहुंचा है। अभी मैं गैस का फ्लेम थोड़ी तेज कर दी हूँ और इसे लगातार चलाती जा रही हूँ जल्दी जल्दी, जिससे कि ये बर्तन में चिपके नहीं। ये बिल्कुल जमने की स्थिति में आ चुका है। यहाँ पे मैंने गैस बंद कर दिया है क्योंकि हमारा मिक्सचर जो है बिल्कुल गाढ़ा हो गया है और जमने की स्थिति में आ चुका है। अब एक प्लेट में थोड़ा सा घी लगाकर मिश्रण को डालकर एक बराबर फैला देंगे और इसे 1 से 2 घंटे के लिए जमने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रखकर जमने के लिए छोड़ सकते हैं। ये देखिए, मैंने अच्छी तरह से इसे फैला दिया है और इसे जमने के लिए 1 से 2 घंटा के लिए छोड़ देंगे।
2 घंटे बाद देखिए बर्फ़ी हमारी जम चुकी है और इसमें मैंने कट मार्क लगा रखा था और मैं आपको इसके पीसेस निकाल के दिखा रही हूँ। ये बहुत अच्छी तरह से जम चुके हैं। ये देखिए बर्फ़ी के पीसेस बहुत अच्छे लग रहे हैं। ये देखिए अदरक की बर्फ़ी कट करने के बाद इसके पीसेस कितने बढ़िया दिख रहे हैं और इसको मैंने नारियल पाउडर और पिस्ता से डेकोरेट किया है। आप चाहें तो कोई भी ड्राई फ्रूट से इसे डेकोरेट कर सकते हैं। आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी, अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि जब मैं कोई नई रेसिपी डालूं तो आपको नोटिफिकेशन मिले। थैंक यू।